दोस्तों तो आज की हमारी वीडियो है कि कंप्यूटर में रैम को कैसे चेंज करें। तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपने कंप्यूटर की रैम निकाल लेनी है। दोस्तों देखिए मैंने रैम निकाल ली है। ये हमारी रैम 1 GB की है। अब हम इसको चेंज करके 3 GB की रैम लगाएंगे। दोस्तों ये रैम बहुत हैंग हो रही थी, इससे हमारा कंप्यूटर बहुत ही हैंग हो रहा था। तो दोस्तों अब हम इसको चेंज करके 3 GB की रैम लगाएंगे। तो दोस्तों चलिए अब हम इस रैम को लगाते हैं। दोस्तों जैसे ही आपने ये निकाली थी वैसे ही लगानी है। चलिए दोस्तों मैं लगा देता हूँ इसको। दोस्तों अगर आपके भी कंप्यूटर में स्क्रीन नहीं आ रही या कंप्यूटर बायोस प्रॉब्लम है तो उसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में पिन कर दूंगा। तो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।